क्योंकि आज फैक्ट्री के ऊपर होने वाला है मॉन्स्टर ट्रक vs मॉन्स्टर ट्रक स्किन चैलेंज। ठीक है, समझ गया। और भाई पहले तो ये देखो कितने खतरनाक प्रो प्लेयर आ चुके हैं। ऐसा लग रहा है कि आज तो यहाँ देखो इन नूब एडम को हरा ही देंगे। अच्छा। और नहीं तो क्या भाई, इन भिखमंगे जैसे दिखने वाले नूब एडम को तो प्रो प्लेयर ऐसे ही हरा देंगे। रुको जरा। चलो पहले तो प्रो प्लेयर की टीम से एक प्रो प्लेयर को बुलाते हैं। चलो ये हिप हॉप बंडल आ जाओ और उधर से एक एडम आ जाओ। चलो। और हाँ भाई, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप लोगों से एक सवाल है, और वो सवाल ये है कि आपका फ्री फायर में क्या नाम है, कमेंट करके बताओ। ठीक है। हाँ तो चलो भाई, इन दोनों के मॉन्स्टर ट्रक का स्किन देखने से पहले इनका एक एक इमोट देखेंगे। तो हिप हॉप बंडल पहले तुम दिखाओ अपना इमोट यहाँ पे। अबे भाई बाइक दिखा रहा है, अबे तेरी मॉन्स्टर ट्रक का स्किन दिखाना है, ना कि अपने मोटरसाइकिल का। चलो अब एडम की बारी। अबे एडम कौन सा मैक्स इमोट दिखा देगा, इसके पास तो भिखारियों वाला इमोट होगा। अबे भूतनी के, यहाँ पे देखो थॉमसन का मैक्स इमोट दिखा दिया एडम ने। अरे बाबा, अबे तेरी, ये एडम तो बड़ा खतरनाक निकला। अच्छा रुको, गलती से एक इमोट मैक्स कर लिया होगा। चलो हिप हॉप बंडल तुम भी दिखा दो तगड़ा इमोट। अबे ये क्या दिखा रहा भाई, इससे अच्छा इमोट तो आजकल के नुबड़े दिखा देते हैं। गजब बेइज्जती है। चलो एडम एक मैक्स इमोट क्या दिखा लिए, बहुत तेज बन रहे थे, अब दिखाओ दूसरा इमोट तेरी। अबे भाई यहाँ देखो 2 गोली वाले शॉटगन का मैक्स इमोट। अरे भाई इस भिखमंगे जैसे दिखने वाले एडम के पास इतना खतरनाक इमोट कैसे है, लगता है एडम की गर्लफ्रेंड ने गिफ्ट कर दिया। फिर तो ऐसी गर्लफ्रेंड मुझे भी चाहिए। अबे तू क्या देख रहा, अगला इमोट दिखा नुबड़े। अरे यार ये क्या दिखा रहा भाई, ऐसे इमोट दिखा के हराओगे एडम को? अच्छा इमोट होता है नहीं, और मुंह उठा के एडम से पंगा लेने चले आते हैं। अबे भाई ये देखो एक सिमेंट का भी मैक्स इमोट है एडम के पास। क्या बात, ये बात है। चलो अब जल्दी से अगला इमोट दिखाओ। अबे भाई इमोट दिखाने बोलता हूँ तो दिल, किडनी, फेफड़ा, गुर्दा सब देने लग जाता है। गजब आदमी है यार। चलो एडम और कोई अच्छा इमोट बचा हुआ है, या फिर सरेंडर बोल दिए तुम भी? अबे तेरी, यहाँ पे देखो M4A1 का मैक्स इमोट दिखा दिया एडम ने। हाय हाय। चलो भाई बस और एक इमोट देखेंगे, जल्दी से दिखाओ लास्ट इमोट। अबे तेरी, इमोट दिखाने बोला इसने तो अपना ड्रेस ही बदल लिया। कल को अगर इसका कोई दोस्त बोलेगा कि एक लड़की बुलाओ काम है, फिर तो ये अपना जेंडर ही बदल लेगा। चलो एडम अब तुम भी लास्ट इमोट दिखा दो। अबे तेरी, यहाँ देखो एक का मैक्स इमोट। अरे भाई इतने सारे मैक्स इमोट कहाँ से आ गए, कहीं इसका कनेक्शन अंबानी से तो नहीं? चलो भाई अब टाइम आ चुका है, हम इन दोनों के मॉन्स्टर ट्रक का स्किन देखेंगे। हिप हॉप बंडल पहले तुम दिखाओ अपना मॉन्स्टर ट्रक यहाँ। अबे तेरी, अरे यहाँ पे देख रहे हो कितने खतरनाक मॉन्स्टर ट्रक का स्किन दिखा दिया भाई हिप हॉप बंडल ने। क्या बात है सर। अब देखो यहाँ से कितना तगड़ा लग रहा है, लेकिन अभी तो हमने एडम के मॉन्स्टर ट्रक का चलो एडम अब तुम दिखाओ अपने मॉन्स्टर ट्रक का स्किन यहाँ पे। ये देखो, अबे भाई ये कौन सा मॉन्स्टर ट्रक का स्किन है यहाँ? अरे भाई ये देखो, ये तो न्यू मॉन्स्टर ट्रक का स्किन दिखा दिया एडम ने। अरे बाबा, फिर तो पहला राउंड एडम जीत चुका है, क्योंकि एडम का मॉन्स्टर ट्रक नया है भाई, इसलिए इसकी चल निकल नुबड़े। रुको इसको पूरा लपेट दो पहले। ले भाई लपेट दिया। हाँ तो चलो अब प्रो प्लेयर की टीम से ये न्यू बंडल। अबे तेरी, यहाँ पे देखो ये न्यू लेजेंडरी बंडल। और एडम की तरफ से कौन सा एडम आएगा? ये सारे एडम डरे हुए लग रहे हैं। चलो भाई तुम आ जाओ, लेजेंडरी बंडल से डरने की जरूरत नहीं है। चलो भाई। हाँ तो भाई अभी एडम पहले तो इस न्यू लेजेंडरी बंडल वाले से इमोट फाइट करेगा। तो यहाँ पे, अबे तेरी, यहाँ पे देखो इसने तो पुष्पाराज वाला इमोट दिखा दिया। अरे एडम गहरी सोच में डूब गए क्या? अरे दिखाओ अपना इमोट यहाँ पे। अबे तेरी, ये तो यहाँ पे एडम ने मेमने को खिलाना शुरू कर दिया भाई। क्या बात, ये बात है। बहुत कर लिए बैठ के आराम। अब दूसरा इमोट दिखाओ यहाँ। अरे भाई ये देखो, ये तो डुओ इमोट वाला इमोट दिखाने की कोशिश कर रहा है। अच्छा एडम भाई ज्वाइन कर लो फटाफट यहाँ। ये कौन सा डुओ इमोट है? अबे तेरी, ये तो न्यू लेजेंडरी बंडल वाला डुओ इमोट दिखा दिया। मजा आया। अरे भाई मजा तो आया। यहाँ पे देख रहे हो एडम और प्रो प्लेयर की दोस्ती। हाय हाय। चलो एडम अब फटाफट अपनी जगह जाके जल्दी से एक इमोट दिखाओ यहाँ। अरे भाई ये देखो रोहित शर्मा बनने की कोशिश कर रहा है। चलो प्रो प्लेयर अब तुम लास्ट इमोट दिखाओ यहाँ पे। अरे अरे अबे भाई लास्ट इमोट दिखाने बोला, सस्ता इमोट दिखाने थोड़ी। तो गजब आदमी है यार। और एडम के पास लास्ट में कौन सा इमोट है यहाँ? अबे तेरी, ये तो बॉक्सिंग कर रहा है। बॉक्सिंग कर रहा वो तो ठीक है, लेकिन अगर कोई सामने से बंदूक लेकर आ गया तो ये देखो ऐसे लपेट देगा। हाँ तो चलो भाई अब तुम दोनों अपने मॉन्स्टर ट्रक का स्किन दिखाओ। तो प्रो प्लेयर पहले तुम जाओ यहाँ। अबे भाई ये कौन सा मॉन्स्टर ट्रक है?
ये तो फ्री में मिला था सबको। गजब बेइज्जती है। अभी देखना एडम कितना खतरनाक मॉन्स्टर ट्रक का स्किन दिखाएगा। चलो एडम भाई दिखा दो यहाँ। अबे भूतनी के, एडम के पास भी वही है। बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। हाँ तो भाई अब यहाँ पे ये देखो, एक एडम और यहाँ पे दूसरा बनी बंडल आ चुका है। अरे भाई इसने तो इमोट भी दिखा दिया, बड़ा तेज हो रहा है ये तो। क्या लगता है कि एडम को हरा देगा? अच्छा रुको जरा, एडम भाई दिखाना तुम भी अपना इमोट। यहाँ अबे दिखा भाई। अबे तेरी, ये देखो M10 का मैक्स इमोट, जलवा है हमारा। चलो अब जल्दी से दूसरा इमोट दिखाओ यहाँ। अबे भाई ये देखो MP40 का मैक्स इमोट दिखा दिया इसने तो। एडम भाई अब क्या होगा तुम्हारा यहाँ? अबे तेरी, ये देखो एडम के पास भी MP40 का मैक्स इमोट है। चलो अब जल्दी से मॉन्स्टर ट्रक का स्किन दिखाओ। पहले बनी बंडल का देखते हैं यहाँ। अबे भाई इसने तो पुष्पराज वाला मॉन्स्टर ट्रक का स्किन दिखा दिया। ये मॉन्स्टर ट्रक का स्किन भी नया है, इसलिए रुको पहले एडम का भी मॉन्स्टर ट्रक का स्किन देख ही लेते। चलो एडम भाई जल्दी से दिखाओ यहाँ। अरे भाई ये कौन सा मॉन्स्टर ट्रक है? ये मॉन्स्टर ट्रक भी ठीक ठाक ही है, लेकिन प्रो प्लेयर ने पुष्पराज वाला न्यू मॉन्स्टर ट्रक का स्किन दिखाया, इसीलिए प्रो प्लेयर जीत गया। एडम को मारना पड़ेगा, चल निकल। हाँ तो चलो भाई अब इधर से ये एडम आ जाओ और प्रो प्लेयर की टीम से चलो ये प्रो प्लेयर आ जाओ। चलो प्रो प्लेयर जल्दी से अपना एक इमोट दिखाओ यहाँ। अबे भाई ये तो सैड होने वाला इमोट दिखा रहा है। और एडम के पास कौन सा इमोट है यहाँ? अरे भाई ये तो फुल मजे में अपने साथ साथ कार को भी नचा रहा है। चलो भाई अब जल्दी से दूसरा इमोट दिखाओ यहाँ। अरे यार ये किसको दे रहे हो? नहीं नहीं, यहाँ कोई लड़की है जो बार बार अपना दिल निकाल के दे देते हो। चलो भाई एडम अब तुम दिखाओ अपना इमोट यहाँ। अबे धुर भाई ये कौन सा सस्ता इमोट दिखा दिया इसने? ये सब क्या देखना पड़ रहा है? चलो अब जल्दी से इन दोनों के भी मॉन्स्टर ट्रक का स्किन देख लेते हैं। तो प्रो प्लेयर पहले तुम दिखाओ अपना मॉन्स्टर ट्रक यहाँ। अबे तेरी, इसने भी नया मॉन्स्टर ट्रक दिखा दिया, लेकिन भाई ये मॉन्स्टर ट्रक तो पहले वाले एडम ने दिखा दिया था। चलो एडम अब तुम दिखाओ यहाँ पे। अबे तेरी, ये देखो भाई एडम का मॉन्स्टर ट्रक तो खतरनाक है। अच्छा तो प्रो प्लेयर का भी है क्योंकि नया है, लेकिन पहले वाले एडम ने तो पहले ही दिखा दिया था। तेरी, चल निकल नुबड़े। हाँ तो भाई एक राउंड प्रो प्लेयर जीत गया और एक राउंड तो बराबर हो गया था, क्योंकि दोनों ने सेम मॉन्स्टर ट्रक का स्किन दिखा दिया था और बाकी 2 राउंड एडम ने जीत लिया। इसी के साथ आज का ये मॉन्स्टर ट्रक स्किन चैलेंज एडम जीत चुका है। हाँ तो चलो भाई आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।